Welcome to the National Conference on Literature, Culture and Media, Intersections and Disruptions. Let us begin this day with invocation of the Goddess Saraswati. I invite the dignitaries on the stage to light the lamp and seek her blessings for the success of this program, and not only for the success of this program, but to bless us with learning and wisdom. श्वेत पद्मासना या ब्रह्माच्य शंकर प्रभुते भेर देवे सदा वंदिता सामां पातु सरस्वती भगवती निशेष जाड्या पाहा ओम शुभम करुत्वा कल्याणम आरोग्यम धन संपदा शत्रु बुद्धि विनाशाय दीपो ज्योति नमोस्तुते ओम विश्वानि देव सवितर दुरितानि परासुवा यद भद्रं तन्नासुवा ओम हिरण्यगर्भा समवर्तताग्रे भूतस्य जातः पतिरेक आसित सदाधार पृथ्वीं द्यामुदे मम तस्मै देवाय हविषाविधेम थैंक यू नाउ इट्स टाइम टू वेलकम आवर एस्टीम्ड गेस्ट्स आवर चीफ गेस्ट टुडे इज डॉक्टर एल के वर्मा द वाइस चांसलर ऑफ पंडित रविशंकर शुक्ल यूनिवर्सिटी एंड अ वेरी वेल नोन पर्सनालिटी इन द फील्ड ऑफ लिंग्विस्टिक्स आई इनवाइट आवर प्रिंसिपल सर to kindly welcome our chief guest of today. Of Government Girls College here, I invite our head of the department, Dr. Kamal Talat, to invite Dr. Sushil Diwan. Dr. Binod Mishra from IIT Roorkee, Dr. Dinesh Nayak from Vazir College, Mumbai, and Dr. Pranthi Banerjee from Islip College, Nagpur. I'm going to invite Dr. Mercy George to welcome Dr. Vinod Mishra. And Dr. Meeta Rahman, kindly welcome. The department. Dr. Kamal Talat. And a pleasant good morning to everyone present here. Honorable Dr. K.C.R. Rama sir. Vice Chancellor, Pandit Ravi Shankar Shukla University, Raipur, Dr. Sushil Chand Tiwari, Principal and Educational Director, Department of Higher Education, Chhattisgarh, Dr. Binod Mishra, Professor of English, Department of Humanities and Social Science, IIT Roorkee, Uttarakhand, Dr. Dinesh Nair, Associate Professor, Dean Research, V.G. Vaidya College, Mumbai, Dr. Prantik Banerjee, Professor of English, Hislop College, Nagpur, Dr. R. N. Singh, sir, Principal and Patron of our college, dear professors, scholars, and students. We have all gathered here in the inaugural ceremony of this two-day national conference on literature, culture, media, and technology, intersections and disruptions. On behalf of my institution and department, I welcome you all and express my heartfelt gratitude to all the eminent guests and speakers who have spared their precious time for being with us today.
I feel so honored to share some of the highlights of the department. The Department of English was established in 1958 with undergraduate classes and postgraduate classes in 1960. It is considered as a star department of this institution. It has been a recognized research center since 30th November 2002. The department comprises 10 faculty members, out of which 9 members hold a doctoral degree. Since its inception, the center is known for its high standard of research and is strongly committed to promote and excel in research. The Language Lab was instituted in the year 2005 for the students to develop proficiency and communication skills. The department envisions to foster English competence, develop professional expertise, stimulate imagination and critical thinking of the students through teaching and research. Our mission is to sensitize the students towards English language and teaching. The faculty encourage the students to read critically, think logically, and develop their capacity to interpret, evaluate, and contextualize the text. The supervisors are committed to develop research acumen in the students. Further, I'm going to present before you some of the distinctive features of the department. The department has signed 11 memorandums of understanding with national and international institutions which are functional. We have the interdepartmental studies with the Department of Hindi and Political Science. We run certificate, diploma and PG diploma courses in English for communication skills and value-added courses also. The department has taken capacity-building initiatives for the office staff, undergraduate and postgraduate students. The faculty promotes experiential, collaborative and experimental teaching methodology. The Language Lab has been organizing international cultural exchange program, virtual cafe and spoken English classes from time to time for the students of the college. During COVID pandemic lockdown till normalcy, the department organized international and national webinars, faculty development programs, workshops and guest lectures for the faculty and the students. The department publishes the magazine Pleasure Reads annually. Apart from academic activities, the department ensures its social responsibility through various extension activities like spreading and promoting awareness towards the environment through plantations, cleanliness programs and to ban plastic use, thus making the students and the society become eco-friendly. The faculty fulfills social responsibility by providing special coaching in English language to girl students from Naxalite-affected families staying at Vigyan Vikas Kendra. The faculty has also been providing services to international NGO, Medica Zenica OSCE School for Specially Abled. Through Circle of Hope and Smile, humanistic values are inculcated on Instagram page. Our faculty are invited as keynote speakers in national and international seminars, webinars, and refresher courses. Now, before we proceed, I would like to express my sincere appreciation and gratitude to all of you and hope that all of you will be definitely benefited and enlightened in these 2 days. I wish you all the very best. Thank you. All very symbolic, and I wouldn't miss that. So I have to do this. So continuing with the program, I would now like to invite our principal sir to say a few words on the topic. आज की विश्वनाथ यादव अमस्कर महाविद्यालय
के सभागार में आयोजित राष्ट्रीय सुरक्षा गोष्ठी के मुख्य अतिथि आदरणीय वर्मा सर, कुलपति पंडित रविशंकर विश्वविद्यालय रायपुर, अध्यक्षता कर रहे हैं डॉक्टर एस तिवारी सर, क्षेत्रीय अपर संचालक दुर्ग संभाग, हमारे जो शोध विशेषज्ञ हैं, जो हमारे अतिथि हैं, विभागाध्यक्ष और सभी पार्टिसिपेंट्स स्टूडेंट्स, सबसे पहले तो मैं महाविद्यालय प्रशासन की ओर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ और विशेष रूप से विभाग को इस बात के लिए बधाई देता हूँ। विभाग ने महत्वपूर्ण विषय पर यह आयोजन किया। यह विषय जो आज का विषय है वो काफ़ी ज्वलंत विषय है, जो आपका है कि लिटरेचर कल्चर मीडिया टेक्नोलॉजी का जो है सामाजिक परिवर्तन में क्या योगदान है। इस विषय पर हम लोग आए दिन रोज रूबरू हो रहे हैं, हम ये देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं जो साहित्य है, संस्कृति है, मीडिया है और टेक्नोलॉजी है, इसका सामाजिक परिवर्तन के दौर में काफ़ी असर आज दिखाई दे रहा है। विशेषकर मीडिया और टेक्नोलॉजी को मैं बात करूंगा, मीडिया और टेक्नोलॉजी का असर बहुत ज़्यादा हो रहा है। आप देखिए कि आज से पहले जो है, जब माने आज से 20-25 साल पहले, जब इतना ज़्यादा व्हाट्सएप या अन्य मीडिया के या सोशल साइट्स नहीं थे, उस समय की स्थिति और आज की स्थिति में बहुत जमीन आसमान का अंतर हो गया है। आज पूरा का पूरा, खासकर 90s के बाद, पूरा जहाँ पर हम ग्लोबल विलेज की बात हम कर रहे थे, आज कहीं ना कहीं हम ग्लोबल हाउस की बात कर रहे हैं, ग्लोबल एक रूम की बात कर रहे हैं। कहीं ना कहीं हम सिमट करके ग्लोबल विलेज की जगह पर ग्लोबल रूम के रूप में हम कन्वर्ट हो जा रहे हैं। ये मीडिया का और टेक्नोलॉजी का असर है और विशेष रूप से हम देखें कि आज हम पूरी दुनिया को एक मंच पर लाने में सक्षम हो पाए। फेसबुक है, व्हाट्सएप है, ये जो मीडिया और टेक्नोलॉजी का जो सम्मिश्रण है, इसका परिणाम ये हो रहा है कि हम पूरी दुनिया आज एक मंच पर लाने में सक्षम हो पाए। आज हर व्यक्ति को काफ़ी स्वतंत्रता है, हर व्यक्ति मीडिया के माध्यम से अपनी बात कहने में सक्षम है। पहले ये संभव नहीं था कि हर व्यक्ति अपनी बात को कह सके। हर कलाकार को, हर व्यक्ति को अपना टैलेंट आज दिखाने के लिए सुविधा और उपलब्ध हो गई है। आज आप देखिए, ऐसा अननोन पर्सन जो है रातों रात फेमस हो जाता है। उसका कारण ये है कि मीडिया पर आकर के वो टेक्नोलॉजी का इतना, मीडिया टेक्नोलॉजी का इतना सम्मिश्रण है, इतना ज़्यादा तेज रफ्तार है कि आज विलेज एरिया में कोई है, छोटे विलेज एरिया में कोई रह रहा है, तो आज कहीं ना कहीं यूट्यूब से या फेसबुक से, जितने सोशल साइट्स हैं, आज आकर के कहीं ना कहीं वो रातों रात फेमस हो जाता है। तो कहीं ना कहीं हमको एक बहुत बड़ा मंच हमको मिला है, लेकिन इसके साथ ही साथ इसके साइड इफेक्ट्स बहुत ज़्यादा है। खासकर आप देखिए कि आने वाले दिनों में जो है डिप्रेशन बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। ये स्थिति है कि 24 घंटे में लगभग 2.5 घंटा मीडिया के अलावा हमारे पास जीवन के लिए, हम हमेशा कहते थे कि हमारे जीने के 24 घंटे, अब हम उसको परिवर्तन की स्थिति आ गई है कि आज हमारे जीने के लिए सिर्फ 21.5 घंटे, 2.5 घंटे कहीं ना कहीं मीडिया और टेक्नोलॉजी के ऊपर चला गया है। सिर्फ हमें 21.5 घंटे हमारे अपने लिए हैं, जिसके लिए हम अपना जो भी दैनिक दिनचर्या है उसको हम जीवन यापन करने में, सिर्फ हमारे पास टाइम आवर जो है हमारे अपने लिए घटता जा रहा है। तो कहीं ना कहीं ये चिंतन का विषय, और आने वाले स्थितियों में मैं तो ऐसा मान कर चल रहा हूँ कि आने वाले 10 सालों बाद कहीं ना कहीं जो भी पंजाब में या दिल्ली में मोहल्ला क्लिनिक की बात हो रही है, वहाँ पर कहीं ना कहीं मीडिया क्लिनिक की बात शुरू हो जाएगी। मीडिया से बचाने की जो क्लिनिक है वो शुरू हो जाएगी, क्योंकि इतना डिप्रेशन, इतना ज़्यादा मानसिक विकार उत्पन्न हो रहा है कि कहीं ना कहीं मोहल्ला क्लिनिक का जो कॉन्सेप्ट है वो कहीं ना कहीं आकर के हमारे इस मीडिया से, टेक्नोलॉजी की वजह से, टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी है, सोशल चेंजेस बहुत तेज हो रहे हैं, लेकिन इसके पॉजिटिव जितने इफेक्ट्स हो रहे हैं उतने नेगेटिव इफेक्ट्स हैं। तो कहीं ना कहीं हमको इस चर्चा के दौरान ये बात हमको समझनी पड़ेगी, लोगों को बताना पड़ेगा कि कहीं ना कहीं जो टेक्नोलॉजी है, मीडिया है, ये हमारे सपोर्ट के लिए, हमारे डेवलपमेंट के लिए है और हम कहीं नहीं बेहतर तरीके से इसका यूज नहीं कर पाए या इसके दोस्तों से हम नहीं बच पाए। तो आने वाले दिनों में इसके जो साइड इफेक्ट्स होंगे वो बहुत ज़्यादा खराब होंगे, जिससे हमारे लिए बचना संभव नहीं हो पाएगा। मैं जितने पार्टिसिपेंट्स हैं उनको सभी शुभकामनाएं देता हूँ कि उनका ये जो कार्यक्रम हमारा है ये सफल हो, और इस संगोष्ठी की सफलता के लिए मैं शुभकामनाएं प्रस्तुत करता हूँ। थैंक यू, जय हिंद। पुनः अपने अतिथियों का हार्दिक स्वागत करते हैं। धन्यवाद सर। अब मैं निमंत्रण देती हूँ हमारी
चेयरपर्सन इस इनॉग्रल सेशन के डॉक्टर सुशील चंद तिवारी, डायरेक्टर हायर एजुकेशन। Respected dignitaries, honorees, professors, scholars and students, it is very heartening to see that after a very long time we have come together to discuss about the theme so relevant to today's society, that it has changed everything from education to entertainment. The third decade of the 21st century we are living in has posited to us some very interesting scenario. Literature has transformed itself from hardbound books in the shelves of libraries, the virtual soft copies of phones and tablets. Media and technology are the new weapons of the civilizational conflict, showcasing the changing from warfare from stones and social media. I hope that conference of luminaries and scholars will find some of way humanize the media and technology, paving a way to digitalize literature and culture without dehumanizing them. Thank you. Thank you so much, sir. I would now take this opportunity to welcome our chief guest of today, Dr. Verma sir, once again, and invite him to deliver his speech. Principal of Government GYT, PG, Autonomous College, Dun, Dr. R.N. Singh ji, Professor Sushil Chandra Tiwari ji, Regional Director, Higher Education and Principal of the College, Dun, Convener of this National Conference, Dr. Kamal Talat, Organizing Secretary Dr. Somali Gupta, Joint Organizing Secretary Dr. Chitra Gupta, all the members of Organizing Committee, Advisory Committee, and other concerned persons of the committees, and the speakers of this national conference, Dr. Vinod Misra, Professor of English IIT Roorkee, Dr. Kantik Banerjee, Professor of English, Islam College, Nagpur, Dr. Dinesh Kumar Nair from B.G. Vajay College, Mulund, Mumbai, Dr. Sarita Singh, Dr. A. Khan and other teachers and dear participants. Greetings to all. I congratulate the principal and patron of this national conference, Dr. R.N. Singh, along with the members of Department of English for organizing national conference on this much relative theme. Literature, culture, media and technology are the four pillars on which every society rests. Every university or storehouse of knowledge like library acts strengthening these pillars and preserves its existence. Programs like a conference or a seminar does the same task but on a quick basis. For a seminar or conference brings in volumes of thoughts and ideas within 24 hours of chatting. The best of the ideas are reminded and
recollected to offer their knowledge strength along with new ideas, innovative thoughts, interdisciplinary approaches are introduced to a new dimension to available knowledge. As you all know, the active teacher is the most industrious agency to create culture through the medium or lens of technology and media. Pandemic-19 has proved the efficacy of cultural ethos in media as celebrated well the need of it through technology of life preservation and knowledge dissemination. Our digital world has proved this immense strength during the spread of COVID. Literature, media and technology are today as expansive as our culture. Proliferation of digital experiences like virtual games, digital literature, graphic shows, web shows are concerned in the communicating with family, society, display of skills, expression of identity, buying and selling of commodities as well as escape from the burdensome life of ours. Our consumption of media is not merely for information but also for interpreting and critiquing. Here, fierce in body of higher education to propel new production and fresh expressions. Above all, these four elements, literature, culture, media and technology create wholesome art, which is aimed at making a more human world. Every country therefore supports the making and evolving of what is finally human. To choose the topic is very relevant for the society. I wish you all a mighty success today and also in all efforts that you take up in future. Many programs of such stature continue to aid luster to your identity and enhance the prestige of higher education in day to come. Actually, any conference depends upon our keynote speakers also. I feel that eminent scholars are with us to deliver their keynote address, and we feel that this is a good opportunity for our students, our scholars, and teachers also. We feel proud of this college. This is the best college in Chhattisgarh, and the responsibility of any college to maintain and enhance the quality of education regularly. And I feel that duty of higher education institution to motivate, to encourage, to organize such programs and to provide facility and opportunity to our students. So, thanks to the College Athletic for organizing this national conference for the betterment of education in this. Actually, what is the motto of our education institutions and organizing such conferences also? I feel that the whole efforts are for betterment of life. And such type of international conference, we feel that we create a such environment for students also. Collaborative
of course, our knowledge is very important for education institutions also. And students are for main मैं तो कई बार इन बातों को भी करता हूँ कि हमारा जो केंद्र बिंदु है वो हमारे स्टूडेंट्स पूरी शिक्षा व्यवस्था इंस्टीट्यूशन इंफ्रास्ट्रक्चर टीचर्स यूनिवर्सिटी वैसा केवल छात्रों पर केंद्रित होने से पूरी व्यवस्था पूरे कार्य वही फ्यूचर के लिए मैंने उन्हीं को अपनी दुनिया कैसी होनी चाहिए सोच हम हमेशा कोशिश करते हैं कि बेटरमेंट ऑफ लाइफ के लिए हम क्या चाहते हम अपने संसार को बेहतर बनाए और कौन बनाए हमारे युवा पीढ़ी हम पेंडेमिक मैगजीन के कारण बहुत प्रभावित बात हमारे अभी जुड़ने के मैं तो ये बात कहता हूँ कि मैं चाहता हूँ कि हमारे शिक्षण संस्थाओं में चहल पहल रहे बच्चे दिखें पढ़ें खेलें एंजॉय करें एंजॉय करते करते वो चमकते चेहरे मुस्कुराते थोड़ा उत्साह उमंग से बच्चे जब दिखते हैं तो हमको उत्साह हम बड़े निराश थे जब इन बच्चों को देखते हैं तो लगता है कि हाँ हम में उत्साह है एनर्जी है कुछ करने का मन करता है और अब ऐसा अवसर दे रहे हैं जब हम ऑफलाइन जिसे कहते हैं पहले ऑफलाइन सब देंगे केवल कॉन्फ्रेंस से भी नहीं आ सकते ऑनलाइन ऑफलाइन जो शुरू हुआ ना तो ऐसा नहीं शुरू हुआ अभी भी कह रहे थे कि हाइब्रिड मोड से चल रहा है आधे लोग घर बैठे अब हमको सानिध्य प्राप्त करके कुछ नॉलेज शेयर करके डिस्कस करके अपने ज्ञान में वृद्धि के लिए रास्ता ढूंढना होगा जब हमारे तीनों स्पीकर्स आ गए उनके साथ बच्चों का जो सानिध्य उनको सानिध्य मिलेगा जो डिस्कस करेंगे ये केवल लेक्चर देके चलेगा ऐसे नहीं वो वहीं से दे सकते हम चाहते हैं कि हमारे टीचर भी एक दूसरे को जाने समझें डिस्कस करें और इसका लाभ उस विषय को उस विषय से जुड़ने वाले विद्यार्थियों को अंततः मिले ये हमारा कार्य इसलिए जब ऐसा अवसर मिलता है मैं कंसीडर कर रहा था हमारे प्रिंसिपल साहब को उनकी पूरी टीम कि आपने ऐसा अवसर दिया हमारे बच्चों को इसमें प्रतिभा है उसको निखारने की जरूरत ये जो आप उनको अवसर देते हैं मोटिवेट करते हैं इंकरेज करते हैं उनको अपॉर्चुनिटी देते हैं ये महत्वपूर्ण है हम सब समस्याओं को लेकर डिस्कस करते हैं रिसर्च करते हैं उसको सॉल्यूशन देते हैं क्या बिना प्रॉब्लम के कोई रिसर्च है और जब उसको मिल बैठ के कोलैबोरेटिव करते हैं अपने यूनिवर्सिटी के लिए बताया एक इंग्लिश में इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस कराई मैडम्स भी कहें हम बैठे चर्चा करें देश विदेश के विद्वानों को बुलाएं ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट करें आप समझ रहे हैं कि आत्मानंद स्कूल जगह जगह खुल रहे हैं टीचर कैसे नहीं मिल पा रहे हैं कैसे क्वालिटी वाले टीचर नहीं मिल पा रहे सब्जेक्ट कोई सब्जेक्ट छोटा बड़ा नहीं मैं नहीं मानता किसी सब्जेक्ट लेकिन नीड है सोसाइटी की कि जो स्कूल खुल गए हैं उसमें हम क्वालिटी वाले टीचर दे सके तब क्वालिटी आएगी कैसे हो जाएगी अचानक इंफ्रास्ट्रक्चर खड़े करते हैं ह्यूमन रिसोर्स इम्पॉर्टेंट और उसके लिए सब काम करना पड़ेगा पूरी मशक्कत कर रहे थे संस्थाएं चलती है बच्चे पढ़ाए जल देंगे चलाएंगे बच्चे बेटर नहीं हम कैसे अपने जीवन को बेहतर बनाने हर फील्ड में हर विषय और जब ये ऐसी शिक्षण संस्थाएं करती है बहुत अच्छा लगता है इसलिए हो जाता है मेरा कि यस हम आपके साथ मिलकर करें मैं तो पूरे छत्तीसगढ़ के बच्चों को अपना मानता हूँ मैं ये नहीं मानता कि यूनिवर्सिटी का है मेरे देखिए
चाहता हूँ कि छत्तीसगढ़ बच्चों को एक अपॉर्चुनिटी मिले, अवसर दें। हमारे शिक्षक, हमारे एक्सपर्ट्स जब आते हैं, इंट्रेक्शन होता है, डिस्कशन होता है, इससे कोई बात नहीं, हमारे बच्चों को लाभ मिलता है। और ऐसे कॉन्फ्रेंस सेमिनार हुए, काम किया, फिर बच्चों इसको और आगे बढ़ाने के लिए जरूर अवसर ढूंढना चाहिए। ये अंतिम नहीं होता कोई, ये रास्ता देता है, एक कदम आगे बढ़े। और भी इसमें बहुत संभावनाएं हैं। ये इतना बड़ा टॉपिक अब ले रहे हैं, ये हमको एक अवसर दे रहा है। पहली हम शुरुआत तो करें, बात तो करेंगे, हमारा जो लिटरेचर है, कल्चर है, मीडिया है, टेक्नोलॉजी सब है, इसमें भी इंटरसेक्शन के अंदर डिस्ट्रक्शन बड़ा गॉड बहुत बातें हैं। मैं तो बहुत थोड़ी सी बातें करके मैं अपनी बात कर रहा हूँ। उस बच्चे को भी ख्याल रखिए, मैं कहता हूँ, जो मेरा देवभोग के उस छोटे से कॉलेज में पढ़ रहा है और इस कॉलेज में पढ़ रहा है, वो बराबर बराबर अपॉर्चुनिटी देनी पड़ेगी, बराबर अवसर देना पड़ेगा। वो बराबर है, हमारे बच्चे छत्तीसगढ़ के बच्चे हैं, उस देश के बच्चे हैं, उनको समान अवसर देने की जरूरत है। हम किसी को इलीट क्लास पैदा नहीं करना चाहते, एक दो वर्ग पैदा नहीं करना, समान। और ध्यान रखें, गांधी जी भी कहते हैं कि जो भी आप काम करें तो संतुलित छोड़ के व्यक्ति को इससे क्या लाभ हो रहा है, इसको ध्यान दे तब आप। लाखों बच्चे हैं, ये बच्चे ही भविष्य हैं इस देश के। हम जगह जगह मंत्रियों से बात करते हैं, गढ़वो नव छात्र कौन गढ़ी, ये बच्चे गढ़े, श्रेष्ठ भारत, एक भारत, आत्मनिर्भर भारत, किसके आधार पर आप ये बातें कर रहे हैं, कौन करेगा, हम करेंगे, ये बच्चे, ये हमारी नौजवान पीढ़ी करेगी। इनके लिए अवसर दीजिए, बेहतर करके दिखाएंगे, प्रतिभा है, अपॉर्चुनिटी दीजिए, अवसर दीजिए। अगर आप ये दे रहे हैं तो आप बधाई के पात्र हैं, साहब आपकी पूरी टीम ये है। अच्छा लगा लोगों के बीच बैठा, हमारे विद्वान सत्ता कल बोलते रहेंगे, मैंने तो थोड़ी सी बातें कह, मैं मुख्य बातें कर रहा हूँ कि हम शिक्षा उन्नयन के लिए हायर एजुकेशन को क्या करें। और जो कोई कर रहा है तो उनको भी शाबाशी देने के लिए पहुँच जाता है, उनके साथ मिल के हम और कुछ कर सकें, इसके लिए रास्ता तलाश करें और करें और अच्छा करें। राष्ट्रीय स्तर पर विद्या शासन हो गया है, पूरे देश की स्थिति को जानने को एक बहुत बड़ा अवसर मिला था। जब मैं वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग का भारत सरकार में अध्यक्ष रहा, केंद्रीय इंजीनियरिंग विद्यालय के निदेशक रहा, तो पूरे देश के राज्यों में क्या हो रहा है, इम्फाल में क्या हो रहा है, ईटानगर में क्या हो रहा है, लेह लद्दाख में, अंडमान निकोबार में क्या हो रहा है, कैसे संस्थाएं चल रही है, कैसे। अभी भी मैं ईटानगर गया था, वहाँ पर लेह लद्दाख, वो बच्चे हमारे देश के क्या करते हैं, कैसे करें, एकजुटता भी जरूर, भावात्मक एकता भी जरूरी है, आइसोलेशन नहीं, मिलजुल के करें, पूरा देश श्रेष्ठ भारत करते हैं, हमारे प्रधानमंत्री बल पर करते हैं, यही हमारा टारगेट है ना, श्रेष्ठ भारत विश्व गुरु बनाना, सबका प्रयास। हमारे सीएम साहब कहते हैं गढ़वो नवा छत्तर, नहीं स्कूल खोल रहे, इनके लिए हमको ह्यूमन रिसोर्स तैयार करना, क्वालिटी एजुकेशन, स्किल डेवलपमेंट की बात, जो एनईपी आया हमने अटेंड बनाया है उनके, उसमें क्या कहा गया, क्वालिटी एजुकेशन, स्किल डेवलपमेंट और गुण और नैतिक गुणों से युक्त जिम्मेदार समाज, ऐसे नागरिक तैयार करना, फिर समाज प्रगति करेगा, देश प्रगति करेगा, अपने आप प्रगति, यही प्रगति, यही देश को और दुनिया को बेहतर बनाएगा। टॉपिक
बहुत अट्रैक्टिव है, बहुत सारे इसमें एस्पेक्ट्स हैं, बहुत आप लोगों ने जो दिया है इसमें मैंने देखा कि देखा हमें इसमें कि आपने एनवायरनमेंट को लिया, चाइल्ड राइट्स को लिया, काम है ना, ट्रांसलेशन जिससे कर दिया, जेंडर इशूज को लिया, ग्रीन स्टडीज एंड मॉडल, बहुत सारी और ऐसी चर्चा होगी। दो दिन का ऐसा माहौल हो कि मिल कर चर्चा करें और जो रिसर्च पेपर जिन लोगों ने सबमिट किए उन सबको भी बधाई। और अंत में यही कहूँगा कि इस महत्वपूर्ण आयोजन के लिए प्रिंसिपल साहब कन्वीनर ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी और पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई और सबको ये कार्यक्रम सफल इसके लिए शुभकामनाएँ। धन्यवाद, जय हिंद। धन्यवाद सर, यकीन रखिए हम सब जन मिल के गर्वो रहे हैं छत्तीसगढ़। और इसमें हमारे युवा साथी हैं हमारे साथ, सभी जन हैं यहाँ पर, इन्हीं के सहारे हम आपको यकीन दिलाते हैं कि जरूर एक नया छत्तीसगढ़ बनेगा, जरूर एक नया श्रेष्ठ भारत बनेगा। और वो दिन दूर नहीं जब हम हमारे बच्चों को, इन्हीं बच्चों को देखेंगे भारत के हर एक कोने में। अब आपने जो सर मोटिवेट किया और इस मोटिवेशन की हमें शायद सख्त ज़रूरत थी, आपकी हर बात हमने बहुत गौर से सुना और हमने उसको आत्मसात किया और इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे। और आपको हम यकीन दिलाते हैं कि कोई भी किसी भी तरह से हमारे प्राचार्य महोदय के अध्यक्षता में हम काम करते हैं और कभी भी हम इस कॉलेज का नाम, इस प्रदेश का नाम या इस देश का नाम कहीं पर भी कम नहीं होने देंगे। ये हम आपसे वादा करते हैं, हम सबसे वादा करते हैं और सबसे बड़ी बात हम खुद से वादा करते हैं। अब वक्त है, हमने इस अवसर पे वी हैव एक्चुअली टेकन ऑफ टू स्लोवेनिया टू कमेमोरेट द ओकेजन टू एंड वी हैव इंक्लूडेड ऑल द एब्स्ट्रैक्ट्स दैट वेयर गिवन टू अस, सेंड टू अस। एंड आई वुड लाइक टू इनवाइट द चीफ गेस्ट डॉक्टर केसरीलाल वर्मा सर, principal and our guests of guest speakers, the eminent guest speakers, to kindly release the souvenir. इनॉग्रल सेशन के इस पड़ाव में हम चाहते हैं कि जो हमारे चीफ गेस्ट हैं उनको हम एक सम्मान दें। और उसके लिए मैं आमंत्रित करती हूँ हमारे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट डॉक्टर कमर तलक और हमारे प्रिंसिपल सर कि वो सुवेनियर से हमारे चीफ गेस्ट का सम्मान दें, एक मोमेंटो से उनका सम्मान करें।